हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमन इलेक्ट्रो सर्किट। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको एक ब्लूटूथ स्पीकर रिपेयर करके बताने वाला हूँ, वो भी स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स, इस ब्लूटूथ स्पीकर का ये वाला बोर्ड है ख़राब हो चुका है, तो इसकी जगह पर मैं अभी 3 मॉडल यूज़ करने वाला हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये 3 मॉडल यूज़ करने वाला हूँ। तो इसके नाम मैं आपको बता देता हूँ। ये सबसे पहले वाला है एम्पलीफायर मॉड्यूल, ये है बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल और ये है ब्लूटूथ मॉड्यूल। और इसकी जगह पर मैं ये यूज़ करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने इस पे वीडियो बनाया हो, इसकी चार्जिंग मॉड्यूल उकड़ गई थी, इसका मैंने एक वीडियो बनाया, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं 2 मॉड्यूल लेने वाला हूँ। ये वाला है एम्पलीफायर मॉड्यूल और ये है ब्लूटूथ मॉड्यूल। इसकी मैं आपको वायरिंग के बारे में समझा दूँगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये लेफ्ट साउंड मैं ब्लूटूथ मॉड्यूल के लेफ्ट साउंड में कनेक्ट करने वाला हूँ यहाँ पर, और ये बीच वाला ग्राउंड है, ये ब्लूटूथ मॉड्यूल के ग्राउंड में कनेक्ट करने वाला हूँ, और ये राइट साउंड को कनेक्ट करने वाला हूँ यहाँ पर। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर तो यहाँ पर मैं इसको सप्लाई देने वाला हूँ। तो सप्लाई मैं बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल से देने वाला हूँ सप्लाई। तो मैं आपको वो दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल है, इसके मैं आउटपुट से यहाँ से मैं इसको सप्लाई देने वाला हूँ यहाँ पर। तो ये हो गया वायरिंग का पॉइंट। अभी हम इसके मेकिंग की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें बैटरी फिट करने वाला हूँ। अभी ये ब्लूटूथ स्पीकर की बैटरी है, मैं इसी को यूज़ में लाने वाला हूँ। देखिए कुछ इस तरह से मैं बैटरी फिट कर दिया हूँ। और अभी मैं ये बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल भी फिट कर दूंगा। कुछ इस तरह से यहाँ पर मैं फिट करने वाला हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑन ऑफ की स्विच की जगह पर मैं ये बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल लगाने वाला हूँ कुछ इस तरह से। और अभी मैं इसमें चार्जर लगा के चेक करूँगा कि बराबर चार्जिंग पिन लग रही है कि नहीं है। तब तक आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और देखिए फ्रेंड्स, ये कुछ इस तरह से मैं चार्जिंग पिन लगा के चेक करने वाला। देखिए फ्रेंड्स, पूरा चार्जिंग पिन अच्छे से लग रही है। तो इसी तरह से मैं इसको फेविक्विक की मदद से इसको चिपका दूंगा। देखिए कुछ इस तरह से मैं चिपका रहा हूँ नीचे से। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। देखिए कुछ इस तरह से पूरा सूख चुका है और ये पूरा मजबूत हो चुका है। अभी ये देखिए, मैंने ये चार्जिंग पिन हटा दी है। कुछ इस तरह से पूरा मजबूत हो चुका है। अभी हम इसकी वायरिंग करेंगे। तो ये रेड वाला हम वायर पॉजिटिव में कनेक्ट करेंगे, ब्लैक वाला नेगेटिव में वायर कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर तो मैंने पहले ही वायरिंग कर लिया हो, वीडियो लंबा नहीं होना चाहिए इसलिए। और फ्रेंड्स, वायरिंग की टेंशन मत लो, मैं इसका सर्किट डायग्राम मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अब इसको 2 वायर कनेक्ट करेंगे, ये आउटपुट के वायर कनेक्ट करेंगे, रेड एंड ब्लैक। देखिए फ्रेंड्स, मैंने आउटपुट के वायर भी कनेक्ट कर लिया हो और कुछ इस तरह से 2 जगह से मैंने छील लिया हो ये। तो इसकी यहाँ पर हम ये ब्लूटूथ मॉड्यूल कनेक्ट करेंगे, ये वाला, इसको हम पावर देंगे यहाँ से। देखिए फ्रेंड्स, मैं ये भी कनेक्ट कर लिया हूँ। और अभी हम एम्पलीफायर मॉड्यूल की वायरिंग करेंगे। एम्पलीफायर मॉड्यूल के लेफ्ट साइड एंड राइट साइड की वायरिंग करेंगे। यहाँ पर हम स्पीकर कनेक्ट करेंगे और यहाँ से ये वाली वायरिंग अभी हम एम्पलीफायर मॉड्यूल को करेंगे। तो इसके लिए मैं 3 वायर लेने वाला हूँ छोटे छोटे। ये 3 वायर मैं यहाँ पे कनेक्ट करने वाला हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से मैंने वायर कनेक्ट कर लिया हूँ। अभी ये 3 वायर मैं ब्लूटूथ मॉड्यूल को कनेक्ट करने वाला हूँ यहाँ पर। तो मैं ये वाली वायर भी कनेक्ट कर लेता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये वाली वायर मैंने कनेक्ट कर लिया हो। आप इसकी जो सर्किट डायग्राम है इसको मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अभी हम ये इसके पावर के वायर यहाँ पर कनेक्ट करेंगे। देखिए ये वाला भी मैंने कनेक्ट कर लिया। और फ्रेंड्स, मैं इसमें स्विच लगाना भूल गया था, तो मैं अभी स्विच लगाने वाला हूँ इसमें। देखिए यहाँ पर मैं अभी स्विच लगाने वाला हूँ, ये साइड में ऑन ऑफ करने के लिए स्विच ज़रूरी है, इसलिए मैं इसको स्विच लगाने वाला हूँ। तो मैं एक वायर, देखिए मैंने कनेक्ट कर लिया हो। एक वायर मैंने बैटरी चार्जिंग मॉड्यूल से लेकर और एक वायर मैंने ब्लूटूथ मॉड्यूल का लेकर इसमें कनेक्ट कर लिया हो, डायरेक्ट वाला। देखिए फ्रेंड्स, ये वाले अभी मैं इसको ये साइड में चिपका दूँगा। कुछ इस तरह से मैं लगा के इसको चिपका दूंगा। फेविक्विक की मदद से इसको चिपकाने वाला हूँ फ्रेंड्स मैं। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से ऑन ऑफ हो रही है, बराबर एडजस्ट करके इसको मैं चिपकाने वाला हूँ। तो मैं इसको भी फेविक्विक की मदद से इसको चिपका दूंगा। तो ये पूरा मजबूत हो चुका है अभी। ये देखिए फ्रेंड्स, ऑन ऑफ भी हो रहा है अभी। तो अभी मैं यहाँ पर ग्लू लगाकर इसको मैं पूरा मजबूत कर दूंगा। तो थोड़ा डिस्टेंस में ग्लू लगाना पड़ेगा, पीसीबी को वायरिंग टच ना हो।
ऐसी। तो सबसे पहले मैं ब्लूटूथ मॉड्यूल को फिट कर दूंगा यहाँ पर। तो यहाँ इस तरह से मैं इसको ग्लू से इसको चिपका दूंगा, थोड़ा दूर दूर लगाना पड़ेगा क्योंकि एक में को वायर टच ना हो। और यहाँ पर मैं एम्पलीफायर मॉड्यूल कनेक्ट कर दूंगा। तो कुछ इस तरह से मैंने ग्लू डाल के इसमें एम्पलीफायर मॉड्यूल कनेक्ट कर लिया। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से पूरा हमारा पूरा स्ट्रक्चर तैयार हो चुका है अभी। और अभी हम इसको पूरा ग्लू से इसको कवर कर देंगे कि ये शॉर्ट ना हो। तो ये भी पूरा हो चुका है। अभी हम स्पीकर के वायर कनेक्ट करेंगे। स्पीकर के वायर हम यहाँ पर कनेक्ट करेंगे एम्पलीफायर मॉड्यूल के। प्लस वायर प्लस में कनेक्ट करेंगे, माइनस वायर माइनस में कनेक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, और इसकी जो सर्किट डायग्राम है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से मैं शोल्डिंग कर रहा हूँ इसकी। तो अभी हमारा ब्लूटूथ स्पीकर बन के पूरा तैयार हो चुका है। अभी हम इसको ऐसे कुछ इस तरह से फिट कर देंगे और इसको स्क्रू से कस देंगे। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से मैंने इसको फिट कर दिया और यहाँ पे 2 जगह पर हम स्क्रू से इसको कस देंगे। ये 2 स्क्रू है इसके। तो अभी हम इसकी अभी टेस्टिंग करेंगे।